जय राधे श्री राधे। ये देखो हमारे बाबा टिक्कर ब्रजवासी बाबा, नर्मदा परिक्रमा और संतों के लिए टिक्कर बनाते हुए अपने हाथों से सेवा करते हैं सब संतों की। चारों मिर्ची काट दो महाराज। अमनिया कर दो, काटना नहीं है। गरम गरम टिक्कर फूली हुई देखिए। इसको देख के जाना। और ये आलू चोखा बन रहा है। संतों की सेवा में बिजी हैं।